कितनी तेज बारिश होगी। ये देखिए, आपको सिर्फ यही दिखाएंगे। और अभी देखना बारिश होगी और मैं देखना कैसे नहाऊंगी। ये बारिश अभी हल्की हल्की हो रही है। हवा बहुत तेज चल रही है। मेरी आवाज भी आ रही होगी आप लोगों को। अजय YouTube पे अल्लाह, तो आज हम आपको दिखाएंगे ये होते हैं क्रैकर। मुझे नहीं पहचानने आता होगी यहाँ पे। हाँ, लगता है बारिश होने लगी है क्योंकि बारिश हल्की हल्की हो रही है, कतरे गिर गए हैं और बादल भी बहुत अच्छे हुए हैं और हवा भी बहुत अच्छी चल रही है। मेरा गला सूख गया, मैं और नहीं बोलता। बाय बाय। ये देखो, मैं बात कर रहा हूँ अब्दुल्ला सुफियान, पाकिस्तान से लाहौर। खालत पीसियो। और यहाँ पे मौसम बहुत अच्छा हुआ लाहौर में। गर्मियों का नाम निशान मिटा दिया है और बहुत ज्यादा मिट्टी हुई है। टोक्यो ये हमारा बच्चा है। ये हमारा छोटा छुटकू है। ये हमारा छोटा सा मुन्ना है। छोटा गौन है हमारा, जो ना हाइपर फिगा इधर भी पीता रहता है। और यहाँ पे बहुत जोर की हवा चल रही है और हमें लगता है कि आज बारिश होगी बहुत कड़की। और वहाँ पे वो देखिए एरोप्लेन जा रहा है। आपको दिखने बादलों के बीच में से ठंडी ठंडी हवा खा के। आप वो देखिए पौधे इतने ज्यादा हिल रहे हैं। हमारे कपड़े इतने ज्यादा हिल रहे हैं। मुझे लगता है मैं अभी 2 सेकंड में उड़ने लगा। 3 2 अब हम छत पे हैं।